और नहीं भी को मंगल को नहीं तो केस बनी केस ले रहा है के दियो तो कंडल वाले पे के देने की माल इकट्ठो केस ले जा बाबू क्यों काई कियो और बात से हां तो टोकन लगा देना फिर तो केस ले आए भाई बस तार पापा तो भाई बात कर दिया पाची टोकन तो बस जड़ी डाल रही मैं मना कर दी तो फिर केस मंगा दिया तो 10-15 डलवाओ के टोकन फिर क्या मतलब है बॉडी तोड़ रही थी 4-5 दिन माल इकट्ठो हो जाएगा छोटू आ जाओ चलाने लगे उल्ला में सिया मर गया है उल्ला में ज्यादा सी लग गया है वो बैठ दो उल्ला में सी लग चप चप बैठ जाओ बस घुस जाए चल जाएगा
Mm-hmm.